भोपाल से खबर है, जहां छिंदवाड़ा केस के बाद बड़ा खुलासा हुआ। 2 और कफ सिरप बच्चों के लिए जानलेवा साबित हुए। जी हां, अब आपको हम बताते हैं कि कौन कौन से वो कफ सिरप है। इनको भी आपको बिल्कुल अपने बच्चों को नहीं देना है। री-लाइफ और रेस्पी फ्रेश टीआर भी बच्चों के लिए खतरनाक है। सिरप में जहरीला रसायन है और साथ ही डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला हुआ है। कफ सिरप से किडनी फेल और ब्रेन डैमेज का खतरा है। दोनों सिरप गुजरात में तैयार होते हैं। तो अब ये 2 नए सिरप के नाम और जुड़ गए हैं, जिनसे आपको सावधानी बरतनी है। कोल्ड्रिफ पहले से ही इस बारे में न्यूज 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ अपने दर्शकों को बार बार सूचित कर रहा है कि कितना खतरनाक है। छिंदवाड़ा में किस तरह बच्चों की जान गई है। हालांकि प्रशासन अपनी पूरी कार्रवाई कर रहा है। तत्परता से इस मामले की गहनता से जांच की जा रही है। मेडिकल स्टोर्स पर छापे पड़ रहे हैं। सरकार भी काफी ज्यादा एक्शन में नजर आ रही है। चाहे डॉक्टर के निलंबन की बात हो या फिर अधिकारियों को सस्पेंड करने की बात हो, हर कोई एक्शन मोड में इस पूरे मामले में नजर आ रहा है, क्योंकि बेहद गंभीर ये मामला है। अब इस पूरे मामले में 2 नाम और सामने आ गए हैं। ये 2 नाम उन कफ सिरप के हैं जिन्हें पीने से भी बच्चों की किडनी फेल हो सकती है और ब्रेन डैमेज का खतरा भी बढ़ जाता है। दोनों सिरप को तमिलनाडु की कंपनी बनाती है। 2 और कफ सिरप बच्चों के लिए जानलेवा साबित हुए हैं और अब इस लिस्ट में ये 2 नाम और शामिल। री-लाइफ और रेस्पी फ्रेश टीआर भी बच्चों के लिए खतरनाक है। न्यूज 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ अपने दर्शकों से बार बार अपील कर रहा है कि बिल्कुल भी इन कफ सिरप का इस्तेमाल अपने बच्चों को देने के लिए ना किया जाए। दो और कफ सिरप बच्चों के लिए जानलेवा साबित हुए हैं। बार बार हम आपको ये नाम बता रहे हैं ताकि आप सचेत हो जाएं और आपके घर में भी अगर ये कफ सिरप आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो अभी फिलहाल बिल्कुल रोक दीजिए। तो कफ सिरप से किडनी फेल और ब्रेन डैमेज का खतरा बढ़ जाता है। सरकार का बड़ा एक्शन। ड्रग इंस्पेक्टर छिंदवाड़ा, ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटाया गया और साथ ही छिंदवाड़ा में जहरीली कोल्ड्रिफ कफ सिरप से बच्चों की मौत के मामले में मुख्यमंत्री मोहन यादव ने जीरो टॉलरेंस दिखाते हुए बड़ा एक्शन लिया है। मुख्यमंत्री ने तत्काल कार्रवाई करते हुए ड्रग कंट्रोलर सहित 4 वरिष्ठ अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटाया गया है। ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता शिकिल बिहार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शिकिल, इस मौत की दवा में एक और नाम जुड़ गए हैं। 2 और कफ सिरप बच्चों के लिए जानलेवा साबित हो रहे हैं। क्या अभी और भी कफ सिरप हो सकते हैं जो अभी तक उजागर नहीं हुए हैं? और ये 2 नाम नए सामने आए हैं कोल्ड्रिफ के बाद, री-लाइफ और रेस्पी फ्रेश टीआर। तो ये कितने खतरनाक है और इन कफ सिरप से अभी तक कौन कौन से मामले सामने आए हैं, अगर केवल मध्य प्रदेश की ही बात की जाए तो? देखिए, जिस प्रकार से जो मामला छिंदवाड़ा का सामने आया था और उसके बाद डॉक्टर मोहन यादव ने जो तुरंत एक्शन लिया, उस एक्शन के बाद वो तंत्र जागा जो नींद में सोया हुआ था, जिसको हम कहेंगे प्रशासनिक तंत्र। जो अधिकारी हैं उन्होंने अब कार्रवाई शुरू की है और इसी कार्रवाई के चलते छापे मारे जा रहे हैं। राजधानी भोपाल समेत अन्य शहरों से 2 ऐसे कफ सिरप बरामद किए हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल हैं। इनको जो है अगर देखते हैं तो जो डीएमसी करके जो एक सबसे ज़्यादा एक जो रसायन है जिसका मात्रा जो है वो कफ सिरप में होनी चाहिए 0.01, यानी कि मात्र 0% से भी जो एक हल्की सी मात्रा उतनी इसकी होनी चाहिए, लेकिन इनकी काफ़ी ज़्यादा मात्रा निकली हुई है। लिहाजा इन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और इन्हें लेने के बाद इसमें दो मत नहीं है कि अगर इनको ज़्यादा ले लिया जाए तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं गंभीर हादसे बच्चे जो हैं और ना सिर्फ बच्चे बल्कि बड़े भी इसका शिकार हो सकते हैं। लिहाजा सरकार ने तत्परता दिखाई है और इन्हें लेकर प्रतिबंध कर दिया। वहीं अगर दूसरी ओर हम देखते हैं तो मध्य प्रदेश के तमाम शहरों में इस वक्त जो ड्रग डिपार्टमेंट है उसकी अलग अलग टीमें सर्चिंग कर रही हैं। जो अपने जो न्यूज़ 24 के पास अभी ताज़ा सूत्रों के हवाले से खबर है, लगभग 235 कफ सिरपों की जांच की जा रही है, जिनके सैंपल्स जो हैं वो कलेक्ट किए जा रहे हैं। वही अगर हम इन 2 सिरप की बात करते हैं जो कि जहरीले अभी साबित हुए हैं, ये जो हैं गुजरात की कंपनियां हैं, तमिलनाडु में भी इनकी
इनकी मैन्युफैक्चरिंग जो है वो यहाँ पर होती है, गुजरात में भी इनकी मैन्युफैक्चरिंग है, गुजरात की भी कंपनियाँ, दोनों जगह इनकी यूनिट्स अलग अलग जो हैं वो फिलहाल अभी सामने आई हुई है। तो इनके तमाम जो स्टॉकिस्ट्स हैं जो इनको रखते हैं, जो इनके जिनके पास ड्रग कंट्रोलर्स के पास जो जानकारी यहाँ पर है कि किन किन स्टॉकिस्ट्स के पास जो है ये 2 कप सिरप मौजूद है, उनसे जब्ती की कार्रवाई भी कर ली गई है। राजधानी भोपाल में ऐसे कप सिरप मिले हुए हैं, इंदौर में भी कप सिरप ऐसे मिले हुए हैं। इसके अलावा देखा जाए तो उज्जैन में भी ऐसे कप सिरप मिले हुए हैं। तमाम ये कप सिरप हैं जिनको जब्त कर लिया गया है। लेकिन देखा जाए तो लगातार जो है कार्रवाई की जा रही है। डॉक्टर मोहन यादव सीधे तौर पर इस पूरे मामले को लेकर खुद निगरानी कर रहे हैं और जिस प्रकार से जो टीमें यहाँ पर निकली हुई हैं उन्हें सीधे पीएस रिपोर्ट कर रहे हैं। तो अभी फिलहाल जो काम पहले किए जाने जी चाहिए थे बिल्कुल वो अब हो रहे हैं, यानी कि इंतजार किया जाता है कि कोई बड़ा मामला सामने आए उसके बाद कार्रवाई की जाएगी और इस मामले में भी वही हो रहा है। आप शिखिल बने रहिए, आपसे आगे भी खबरों में हम अपडेट लेते रहेंगे। और अब बड़ी खबर भोपाल से है। कुछ देर में शुरू होगी कमिश्नर कलेक्टर कॉन्फ्रेंस। 2 दिवसीय कॉन्फ्रेंस का सीएम मोहन यादव करेंगे उद्घाटन। 2 दिन में 8 सेक्टरों पर होगी विस्तार से चर्चा। हर विषय पर कलेक्टर सीईओ का ग्रुप देगा प्रेजेंटेशन। 20 मिनट में एजेंडे का होगा प्रस्तुतिकरण। राज्य सरकार की प्राथमिकताएं एजेंडे में शामिल। कमजोर और बेहतर जिलों की होगी समीक्षा। इसी से तय होगा अगले साल का रोड मैप भी। अगले साल का क्या कुछ रोड मैप होगा इसी से तय होगा। और आज की ये जो मीटिंग है ये बेहद ही महत्वपूर्ण मानी जा रही है इसी से, क्योंकि अगले साल का रोड मैप तय किया जाएगा। 2 दिवसीय कॉन्फ्रेंस का सीएम मोहन यादव ने करेंगे अब से कुछ ही देर में उद्घाटन। 20 मिनट में एजेंडे का होगा प्रस्तुतिकरण भी। 2 दिन में 8 सेक्टरों पर होगी विस्तार से चर्चा। कमजोर और बेहतर जिलों की होगी समीक्षा। प्रदेश की बेहतरी के लिए ये बैठक बेहद महत्वपूर्ण है। हर विषय पर कलेक्टर सीईओ का ग्रुप वहां पर बात करेगा। ज्यादा जानकारी के लिए सहयोगी शिखिल लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शिखिल, प्रदेश की बेहतरी के लिए ये बैठक बेहद खास है क्योंकि बताया जा रहा है कि अगले साल का भी पूरा रोड मैप तैयार किया जाएगा। इस बैठक में कौन कौन से वो फैक्ट्स होंगे जिनको लेकर आज इस बैठक में चर्चा होने जा रही है? देखिए, देखा जाए तो एक विजन के तहत मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जो है वो काम कर रहे हैं और उस विजनरी को लेकर, उस लक्ष्य को लेकर कहीं ना कहीं आज की जो कमिश्नर कलेक्टर्स की जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, ये तस्वीर आप देख रहे होंगे। यहीं जो है कुछ ही देर में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव पहुंचेंगे और उद्घाटन जो है इसका शुभारंभ जो है वो किया जाएगा। इसके अलावा देखा जाए तो राउंड टेबल पर भी चर्चा होनी है। आने वाले समय में किस प्रकार से क्या विकास किए जाने हैं, किन योजनाओं का प्रेजेंटेशन होना है, किस प्रकार से होना है। और देखिए, सीधी बात है कि इसको अगर हम देखते हैं तो कहीं ना कहीं जो योजनाओं के नियमन और योजनाओं के क्रियान्वयन और योजनाओं के जो जिस प्रकार से उसका प्रचार प्रसार और साथ ही साथ उसकी समीक्षा, ये सभी का एक कंप्लीट एक इसको कहा जा सकता है बैठक में एक एजेंडा यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा लाइन ऑर्डर को लेकर भी यहाँ पर चर्चा की जाएगी। पुलिस प्रशासन के अधिकारी जो हैं वो सेकंड हाफ यानी 3 बजे के लगभग जो है वो यहाँ पर पहुँचेंगे और चर्चा यहाँ पर करेंगे। तो देखा जाए तो इसे एक प्रकार से सुशासन की पाठशाला भी कहा जा सकता है, क्योंकि अब तक जिस प्रकार से डॉक्टर मोहन यादव का जो पूरा अभी तक का जो एक हम खाका देखते हैं तो खासा सख्त नज़र आते हैं, खासतौर से उन मामलों को लेकर जब प्रशासनिक तंत्र पर कई सवाल खड़े होते हैं। लिहाजा कहीं ना कहीं आज की जो कॉन्फ्रेंस है वो खासी महत्वपूर्ण होने वाली है। 1-to-1 चर्चा जिले के संभाग के आधार पर भी यहाँ पर होगी और इसके अलावा राउंड टेबल चर्चा भी होनी है, फिर संबोधन भी यहाँ पर दिया जाना है। तो संभागों के साथ साथ जिलों और जिलों के आधार पर न सिर्फ प्रशासनिक तंत्र बल्कि शहर सरकारों की अगर हम बातचीत यहाँ पर करते हैं, जिसमें 16 नगर निगमों की बातचीत यहाँ पर की जाए, अलग अलग जो सीओ जो है चाहे वो जिला पंचायत की सीओ की बात हम यहाँ पर करते हैं, स्पेशल प्रोजेक्ट्स के सीओ की बातचीत करते हैं, हाउसिंग बोर्ड से लेकर तमाम ऐसे जो प्राधिकरण हैं जिनकी कमान IAS संभालते हैं, उन्हें लेकर भी विस्तार से चर्चा की जानी है। तो बड़ा महत्वपूर्ण आज की ये जो है कॉन्फ्रेंस मानी जा रही है। 2 दिनों तक ये जारी रहनी है
2 चरणों में इसको किया जी। जाना। 20 मिनट तो मात्र सिर्फ इसी बात को लेकर तय किए गए हैं कि नियोजन और नियमन के साथ क्रियान्वयन के लिए प्रेजेंटेशन किस प्रकार से तैयार किया बिल्कुल गया है। बिल्कुल। क्या देखिए, होना है, आप किस अपनी प्रकार- नजर बनाए रखिएगा, इस बैठक से जुड़ी जो भी जानकारी हो आप तुरंत पहुंचाइएगा। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया शुकील, तमाम जानकारी साझा करने के लिए। और फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ 24 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़।